गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, क्लास HKG, सब्जेक्ट इंग्लिश। प्रीवियस वीडियोस के अंदर साउंड के बारे में हमने पढ़ा था, वॉविल के साउंड्स के बारे में। ए ई आई ओ यू वॉविल होते हैं, आपको पता है। ए ई आई ओ और यू क्या होते हैं? वॉविल्स होते हैं। और कोई भी वर्ड होता है, उसको जब प्रोनाउंस करते हैं, बोलते हैं, तो इसकी साउंड पे उस वर्ड का प्रोनाउंसिएशन, बोलने का तरीका डिपेंड करता है। ग्रामर के अंदर कुछ रूल होते हैं। यहां पे बच्चों, आपकी छोटी क्लासेस हैं, तो हम सिंपल फोनेटिक्स के तरीके से सीखेंगे कि कैसे पर्टिकुलर वॉविल वाले 3 लेटर के वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं। पहले ए का कर चुके हैं हम, ई का भी, ये 3 लेटर वाले वर्ड प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस हम कर चुके हैं। और आज हम प्रैक्टिस करेंगे ई आई साउंड के, द आई साउंड। तो जैसा कि आप पिक्चर देख पा रहे हैं पेज नंबर 9 के ऊपर। बुक में अपने पेज नंबर 9 खोल लीजिए। फर्स्ट पिक्चर, उसके नीचे लिखा हुआ है KID, तो इसको प्रोनाउंस करेंगे KID, किड। सेकंड है टिन का पिक्चर है, और TIN। तो आप पिक्चर देख के भी आपको पता पड़ रहा है कि ये टिन है, तो इसको प्रोनाउंस कैसे करेंगे? TIN, टिन। इसके बाद सेफ्टी पिन का एक पिक्चर दे रखा है, जो आप पिन लगाते हो कई बार, उसका पिक्चर दे रखा है, देखिए ये रहा। और नीचे लिखा हुआ है PIN। तो आप अगर इसको रीड करोगे तो आप पिक्चर से भी आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसको क्या पढ़ना चाहिए, और आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो पिक्चर का पर्पस यहाँ पे ये है कि आप उस जो 3 लेटर के वर्ड दे रखे हैं, अगर इन केस अगर आप प्रोनाउंस नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम आ रहा है आपके, तो आप पिक्चर को देख के उसको रिकॉग्नाइज कर लो पिक्चर को, और उसको फिर रीड करो, तो आपको डिफिकल्टी नहीं आएगी। फर्स्ट और सेकंड, जब आप सेकंड बार प्रैक्टिस करोगे और थर्ड टाइम प्रैक्टिस करोगे, तो आप पिक्चर जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपको रिकॉल करने में, याद दिलाने में, और आप प्रैक्टिस बहुत इजीली कर पाओगे, आप बहुत जल्दी लर्न कर लोगे। तो पहला अगर मैं देखें तो किड है KID, किड। सेकंड है TIN, टिन। और थर्ड है PIN, पिन। और फोर्थ है डस्टबिन की पिक्चर दे रखी है, और 3 लेटर का है, तो ऑफ कोर्स डस्ट को हम लेंगे नहीं, केवल बिन का वर्ड BIN, बिन। बिन का मतलब होता है वो जो पात्र जिसके अंदर कचरा आप और हम डालते हैं, तो बिन। चेन जो होती है उसको बोलते हैं हम पिक्चर में जिप बोलते हैं, और यहाँ ZIP, तो फिल इन द ब्लैंक्स में आई लगा दें, तो ZIP जिप हो जाएगा।
अब ये एक अर्थन पॉट दे रखा है टूटा BIT। अब ये पॉट है, POT पॉट होना चाहिए, लेकिन ये टूटा हुआ है तो BIT बिट। अब बिट का मतलब क्या होता है? पार्ट। इसके बाद में ये फिश का पिक्चर दे रखा है। अब हम यहां पे पढ़ रहे हैं साउंड आई का, FIN फिन। ये जो फिन्स है उसको देके यहाँ पे ये पिक्चर दे रखी है। इसके बाद में पेन के निब की है और N फिल इन द ब्लैंक्स, B NIB निब। इसके बाद में है बॉय है, वो एक सोफे में बैठा हुआ है और पिक्चर दे रखी है S फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको, SIT सिट। अब ये जिनके बाल नहीं होते हैं या फिर जिनके जैसे मैं हूं और मेरे जैसे लोग, कई लोग ऐसे होते हैं जो सर पे विग लगाते हैं, आर्टिफिशियल हेयर टाइप का होता है वो, और एक तरीके से वो जमे हुए हेयर होते हैं और वो बाद में हट भी सकते हैं। मूवीज के अंदर कई बार जो होते हैं या ड्रामा के अंदर एक्टिंग करते हैं तो वो कैरेक्टर के हिसाब से उनके हेयर स्टाइल होती है, तो वो विग जो होती है वो पहन लगाते हैं, तो उसको बोलते हैं VIG विग। और इसका आपको डायग्राम यहां दे रखा है। बैग, अब यहां बैग तो है नहीं, तो K फिल इन द ब्लैंक्स T, तो KIT किट। और लास्ट L ब्लैंक D, और ये जो है ऊपर से आई आ जाएगा LIG लिड। तो ये पूरा का पूरा मैंने आपको पिक्चर के हिसाब से फिलअप जो दे रखा है वो भी एक्सप्लेन किया है। और एक बार फटाफट रीड अलाउड करना है तो कैसे करेंगे? निब, अ फिन, अ बिट, अ जिब, राइट। इसके बाद में सेकंड, अ बिन, अ पिन, अ टिन, अ किड, अ लिड, अ किट, अ फिग, अ विग। फिग जो होता है फ्रूट होता है। इसके अलावा जितने भी वर्ड्स हैं वो सारे वर्ड आपको ऑलरेडी ऊपर आ चुके हैं। एक फिग के अलावा सारे वर्ड ऊपर आपको प्रॉपर्ली एक्सप्लेन कर दिया। फिग जो है वो एक फ्रूट होता है। तो ये चैप्टर जो है साउंड ऑफ आई जो है आपका मैंने आज कंप्लीट कर दिया है। और मैं चाहूंगा कि जो असाइनमेंट आपको मिले वो तो करना ही है, साथ में आपको कई दिन तक इसकी प्रैक्टिस करनी है। इसके अलावा जो प्रीवियस वीडियोस के अंदर जो पढ़ा रखा है आपको उसकी प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है ना। जो साउंड का ई का और साथ में आपका ए का करवा रखा है उसकी प्रैक्टिस भी आपको करनी है, ताकि क्या है कि आप की जो पढ़ने की कैपेसिटी है वो धीरे धीरे बढ़ेगी। और स्टार्टिंग में फोनेटिक्स के बिना ये पॉसिबल नहीं है। तो इसके साथ ही मैं ये वीडियो आज यहीं पे ड्रॉप करूंगा। नेक्स्ट वीडियो तक गुड बाय।